हाँ दिया ये बाबू मुझे खांसी हो रही है ना, इसलिए मैं खांसी की दवाई ले रही हूँ। दवाई है। क्या है दोबारा बोलना। नौदेती दवाई की दवाई है। क्या हो गया है? नोजी की क्या हो गया? दवाई है नौदेती। नोजी की दवाई है? किसने बोला आपको? नहीं तो है नहीं। ये लिख रहा है नोजी की दवाई है। और किस चीज़ की दवाई है? और टिट्टी नहीं। किसकी भी नहीं है?